রাজ্যের রাজনৈতিক ময়দান হোক অথবা রাজ্যসভার অধিবেশন, প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীর আদর্শ আর নিজের প্রিয় দল বিজেপির কর্মসূচি তুলে ধরতে সদাই উজ্জ্বল আর প্রাণবন্ত রাজ্যের অন্যতম জননেতা এবং রাজ্যসভা সাংসদ বিপ্লব কুমার দেব। মঙ্গলবার রাজ্যসভার অধিবেশনে জনজাতি এবং তপশিলি জাতির স্বার্থ সম্পর্কিত বিলের আলোচনায় অংশগ্রহণ করে নিজের শক্তিশালী উপস্থিতি আর তুখর বাগ্মিতা দিয়ে সেই কথাই প্রমাণ করলেন রাজ্যের জাতি উপজাতিদের হৃদয়ের প্রিয় এই জননেতা এবং রাজ্যের রাজ্যসভা সাংসদ। ত্রিপুরা জনজাতি দিয়ে চিরাচরিত যতনা খুলুমখা শব্দের সৌন্দর্য দিয়ে অধিবেশনে উপস্থিত সবাইকে নমস্কার আর শুভেচ্ছা জানিয়ে প্রথমেই সবার মন জয় করে নেন তিনি। উত্তরপ্রদেশে জনজাতি এবং তপশিলি জাতির স্বার্থ সম্পর্কিত বিলে আলোচনায় অংশ নিয়ে সেই বিলকে সমর্থন করে বলিষ্ঠ ভাষায় তুলে ধরেন উত্তর পূর্বাঞ্চল সহ সারা দেশে জনজাতি এবং তপশিলি জাতির উন্নয়নে কী কী যুগান্তকারী পদক্ষেপ গ্রহণ করেছে প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীর নেতৃত্বে বিজেপি সরকার। বিপ্লব কুমার দেব জানান যে উত্তর পূর্বাঞ্চলে একদা কংগ্রেস আমলে দেশের মূল স্রোত থেকে অনেকটাই বিচ্ছিন্ন ছিল, বর্তমানে শুধু প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী আর বিজেপির একনিষ্ঠ জনমুখী দৃষ্টিভঙ্গির কারণে এই উত্তর পূর্বাঞ্চলের চারটি রাজ্যে জনজাতি মুখ্যমন্ত্রীরা সাফল্যের সঙ্গে দায়িত্ব পালন করছেন। তার এই অকাট্য বক্তব্যকে মুহুর্মুহ করতালির মাধ্যমে স্বাগত জানায় রাজ্যসভার বেঞ্চ। तो इसलिए मैंने उसी से शुरू किया, आपको नमस्कार किया मैंने। और निश्चित ही ये जो बिल लाया हुआ है कि उत्तर प्रदेश की संबंधित है, मैं इस बिल अमेंडमेंट को समर्थन करता हूँ। किंतु मैंने देखा, पहले मैंने इस पे इस बिल में बोलना नहीं था, मैं चाह रहा था सब जनजाति और अनुसूचित जनजाति के जो सांसद वही लोग बोले। किंतु मैंने देखा नॉर्थ ईस्ट में बड़े मात्रा में ST रहे, तब मैंने माननीय उपसभापति को अनुरोध किया जो मैं इसमें बोलना चाहता हूँ। मैं पहले तो ये कहना चाहता हूँ, माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में NDA के सरकार आने के बाद उत्तर पूर्वांचल के 8 जो राज्य है, इस 8 राज्यों में से 4 मुख्यमंत्री ST है। 4 मुख्यमंत्री, राज्य छोटा हो सकता है, जैसे हमारे त्रिपुरा में, त्रिपुरा से आता हूं, 32% ST है, 18% SC है। ত্রিপুরাতে জনজাতি এবং তপশিলি জাতির জনপ্রতিনিধিত্বকে আরও শক্তিশালী করার জন্য প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী আর বিজেপি দল যেসব বলিষ্ঠ সিদ্ধান্ত নিয়েছে সেই মূল কথা তুখরভাবে উপস্থাপন করে বিপ্লব কুমার দেব বলেন এই ক্ষেত্রে নতুন দিশা নিয়ে এসেছে বিজেপি দল। শুধু কথাই নয়, বিজেপি দল এবং প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী যে কাজের মাধ্যমে জনজাতি উন্নয়ন আর তপশিলি জাতির উন্নয়নকে নতুন আঙ্গিকে আরও শক্তিশালী তথা উন্নয়নমুখী করেছেন সেই বক্তব্য তুলে ধরে বিপ্লব কুমার দেব জানান জনজাতি ঐতিহ্যের সঙ্গে চিরায়ত পরিধান ঋষা নিজেই বিভিন্ন অনুষ্ঠানে গৌরবের সঙ্গে পরিধান করেন প্রধানমন্ত্রী, যা রাজ্যের জনজাতিদের মনন আর চেতনকে বিপুলভাবে শক্তিশালী করে। অ্যাসেম্বলি হো আর লোকসভা রাজ্যসভা, এই তিন মে জাদাতর SC ST কে লোক আয়ে আর প্রমাণিত হো, এসা কাম ভারতীয় জনতা পার্টি কে সরকার আর দল নে কিয়া হ্যায়। জেসে ত্রিপুরা মে SC কে লিয়ে 10 আরক্ষিত সিট অ্যাসেম্বলি কি হ্যায়। 2018 में जब इलेक्शन हुई थी तो भारतीय जनता पार्टी ने जो 10 SC के लिए संरक्षित सीट है उसमें तो दिया ही है, 2 जनरल सीट से SC कैंडिडेट दिया और दोनों जीत के विधायक बने हुए हैं। और इनमें से एक को SC कॉरपोरेशन के चेयरमैन भी बना हुआ है। तो भारतीय जनता पार्टी के सरकार पार्टी बोलती नहीं है, वो प्रमाणित करता है। माननीय प्रधानमंत्री जी को आप लोग देखिएगा, जो हमारे जनजातियों के जो मूल जो हमारे अनुसूचित जनजाति का सम्मान क्या है, उनको क्या चाहिए, प्रतिष्ठा चाहिए और सम्मान चाहिए, आदर चाहिए। माननीय प्रधानमंत्री, मैं गर्व करता हूँ, नॉर्थ ईस्ट से मैं आता हूँ, हमारे त्रिपुरा में ये 20 ट्राइब है और सब ट्राइब भी बड़े मात्रा में है और पूरे नॉर्थ ईस्ट में बड़े मात्रा में ST और SC है। तो माननीय प्रधानमंत्री को आप देखिएगा, जब भी अपना परिधान पहनता है, हमारे नॉर्थ ईस्ट के हर ST के जो गले में रेशा, जो हमारे सम्मान का परिधान होता है, जो ST समाज की, वो समय समय पर वो पहनते हैं। और जब हमारे एक ST भाई जंगल से देखता है जो हमारा परिधान पहना हुआ,
দেশের মধ্যে বিজেপি দলেই সবচেয়ে বেশি জনজাতি আর তপশিলি জাতির সাংসদ তথা জনপ্রতিনিধি রয়েছে, সেই কথা রাজ্যসভার মঞ্চে গৌরবের সঙ্গে উল্লেখ করে বিপ্লব কুমার দেব জানান, প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীর সামগ্রিক জনজাতি আর তপশিলি জাতির প্রতি দরদে আর সামগ্রিক উন্নয়নমুখী দৃষ্টিভঙ্গির কারণেই এই অংশীদারিত্ব আরও বিপুল এবং বিশাল হয়েছে। নর্থ ইস্ট মতলব ওহা ইনসার্জেন্সি হ্যাঁ ওহা উগ্রবাদ হ্যাঁ ওহা সব অত্যাচারকারী রহতা হ্যাঁ इस तरीके से एसटी को अपमान किया जाता था। आज माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में सरकार आने के बाद 42 साल से नागालैंड में जो प्रॉब्लम थी उसका समाधान ना माननीय प्रधानमंत्री जी ने किया। आज नॉर्थ ईस्ट में किसी भी जगह पे एसटी को किसी भी हालत में उग्रवादी व एक्सट्रीमिस्ट के नाम से नहीं जाना जाता है, भारतवासी के नाम से जाना जाता है। एक्सट्रीमिस्ट और उग्रवादी नाम नॉर्थ ईस्ट से धोके मुचके चिरदिन के लिए चला गया माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में। आज एससी एसटी समाज के लिए जो काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है वो प्रमाणित है। काम किया और काम को प्रमाणित करना ये माननीय प्रधानमंत्री जी ने किया है। मैं स्वाभाविक तौर पर इस बिल को देखा, उत्तर प्रदेश के 4 जिलों के अनुसूचित जाति जनजातियों को जोड़ने के संबंध में, किंतु जब मैंने देखा हाउस में बहुत सारे लोग माननीय प्रधानमंत्री जी के भारतीय जनता पार्टी के एट्रोसिटी बिल आलोचना समालोचना कर रहे थे तो मैं तब उठ के बोलना पड़ा मुझे, क्योंकि देखना पड़ेगा प्रमाणित कौन है। अरे आज देश में सबसे एससी सांसद किसके पास है, एसटी सांसद किसके पास है, कॉरपोरेटर किसके पास है, मुख्यमंत्री किसके पास है, भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र भाई मोदी के पास है। आज पहले सरकार में मंत्री अर्जुन मुंडा जी मंत्री है, कोटे से एक एसटी हो तो एक ही आएगा, एमओ से एक ही आएगा। आज एसटी का कोई कोटा नहीं, कितना मंत्री है हो सकते हम लोग सब लोग नहीं जानते। एससी एसटी के कोटे से मंत्री नहीं बनता आजकल, इसके बाहर होता है। एससी एसटी कोटे से माननीय प्रधानमंत्री के नेतृत्व में कोटे से मंत्री नहीं बनाया जाता है। एससी एसटी कोटे से बहुत ज्यादा मंत्री बने हुए मोदी जी ने करके दिखाया है। इसलिए मैं इस बिल को सपोर्ट करता हूं और साथ ही साथ माननीय प्रधानमंत्री जी के जो प्रमाणित काम इसको और भी नीचे लेके जा हम सब लोग मिलके, यही मैं आशा करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। তার বলিষ্ঠ আর জোরালো ভাষণকে মঙ্গলবার করতালির মাধ্যমে স্বাগত জানায় সমগ্র বেঞ্চ। রাজ্যসভার অধিবেশনে বিপ্লব কুমার দেব প্রতিদিন প্রমাণ করেছেন যে তিনি প্রকৃত অর্থেই জননেতা। ব্যুরো রিপোর্ট, আরই নিউজ।